तो यहाँ पर शूटिंग चल रहा है उधर, हम लोग इधर है। तो आप सब कैसे है ना। तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल प्रेम देसी ब्लॉग्स में आप सबका फिर से स्वागत है ना। तो हम जा रहे दुकान में नया वस्तु से नया बाटो से है ना। फिर से हम लोग क्या बनता है उसको पोल्ट्री अन्त अलिकति सब्जीहरू लेके आएगा है ना। अन्त उसको पका के खाएगा है ना। कहीं चाहिँ होइन अलिक जाडो लग रहा है अलिक चाहिँ होइन। त्यही कारण अलिक हमने हुडी सुडी लगाए अभी। तब यहाँ पे दूसरा भैया का घर बनने वाला है, उसने पूरा गिटी सिटी पूरा भर दिया है यहाँ पे। और गाइस आज मेरे को लगता है फिर से होइन हमारा त्यहाँ बालुहरू झरेगा अनि फिर से अलिकति काम होगा घर में हम लोग का बेलुका नाइट शिफ्ट। तो बने रहे हमारे वीडियो पे प्रेम देसी ब्लॉग्स पे। तो गाइस दिस इज हमारा अंकल। यहाँ बुनु पूरा हंस रहा है। क्या अंकल किधर घूम रहा है बहन बहन? हाँसे कि ना हाँसे तो फिर। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं पुल छेव में। पुल छेव का नज़ारा देख सकते हैं, क्या ही बढ़िया है यहाँ पे। दो पुल हो चुका है, एक नीचे से एक ऊपर से मेरे को लग रहा है। तो मेरे को लग रहा है गाइस पुल को है ना थोड़ा सा रिपेयरिंग करेगा, उसके बाद वही पुल को वैसे लगेगा। मेरे को लग रहा था ये हम लोग का पुल को पटका के नया पुल बनाएगा, तो ये बनाएगा जैसे लग रहा है। पोल्ट्री वोल्ट्री ले चुका है, लेके आ चुका है ना। अब हम घर की तरफ जा रहे हैं। ला हाँसेस ला ला यो चालू क्या भाई क्या खाएगा? ले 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 देंगे ऐसा लग रहा है क्या तेरे को? चालू कर दाम दिन से हमारा ब्लॉग में यहाँ ड्रैगन फ्रूट नहीं दिखाया था है ना। अभी ड्रैगन फ्रूट का कतिवटा बढ़ रहा है ना, देख सकते हैं यसरी बढ़ रहा है ना। अन्त ये जब यहाँ यस्तोहरू बुढो हुआ है ना, यस्तोहरूको कटिङ करके अब हम लोग बिचन लगाएगा। यस्तोहरूको कटिङ गरेगा है ना, यस्तो बुढोहरूको कटिङ करके हम लोग यस्तोहरूको है ना बिचन लगा के। अन्त हमारे ये जति खुट्टी बनाए है ना अस्ति हमने है ना, अन्त वहाँ पे सब बिचन वगैरह ट्रांसफर कर देंगे। और यहाँ पे सब ड्रैगन फ्रूट लगा देगा एकदम जमीन में। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं हम लोग चिकन को पीस कर रहा है ना। अब इसको हम लोग मस्त से भूट के हम लोग इसको खाएगा आज घर में। तो आज का हमारा ये होते है क्या इसको लंच इसको लंच भन्ने क्या हमारा है ना। तो चाहिए हमारा आज लंच है। हम लोग का पुल का भी नक्शा है ना। यहाँ पे पूरा खान के यहाँ पे पोटी लगाने का सब तैयारी हो रहा है। ये सीन खोला का बहुत अच्छा दिख रहा है। और हमारा गाय हम लोग अभी गाय खोलने जा रहे हैं गाइस है ना। हम लोग तो जाड़ है अभी तो हमने स्वेटर खोल दिया क्योंकि हम मैस टॉप कर रहा था है ना, इसलिए हमने स्वेटर खोल दिया क्योंकि खून का डब्बा लग गया तो अब नहीं जाता है ना उसलिए। गाइस हम लोग ने फाइनली क्या बोलते हैं उसको गाय खुद के आ चुका है ना। अब हम लोग खोला में अब हम लोग खोला में थोड़ा सा मुख सूख धोएगा, चीसो पानी से चील होगा है ना। जाएगा और उसके बाद हम लोग जाएंगे वीडियो अपलोड करने आशीष दा घर आमा को बन के है ना। हम एक सिन को लाइन हम आशीष दा घर जाके आएगा बन के है ना। पानी बहुत ठंडा है भाई क्योंकि अभी 9:30 भी नहीं बज गया है, घाम नहीं लगा है इसलिए पानी बहुत ठंडा है गाइस। पानी पूरा ठंडा है गाइस है ना। अच्छा हमने हाफ पैंट बेस मात्रै लगाएको अनि हाफ पैंट अनि बेस मात्रै लगाएको होइन। गए था गाई खुट्टा पूरा जाडो हो गया हमको घर जाएगा। तो गाइस हम लोग का घर चाहिँ यस्तो है होइन आएगा होइन। वहाँ पे खोले बसाएर गएका होइन हम लोग का कार गाड़ी ऐसे हम लोग का खोला। वहाँ उता बाटो जंगल और ड्रैगन फ्रूट उधर क्या अंदर बगा
बनेगा तो हम लोग का गांव जो है ना इको फ्रेंडली गांव है ना, जिसमें कि सब कुछ है। तुम्हारा खोला छेउमै है, बजार छेउमै है और जङ्गल छेउमै है, बगान पनि छेउमै, खेतीबाडी पनि है होइन। इको फ्रेंडली देश है विलेज है लोग है ना। वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं आज तक के घर में है ना, पूरा झाड़ू लग रहा है। हम बाइक में जा रहे हैं गाइस। तो गाइस हम यहाँ देखे थे है ना, चक्कू उठाए कि नहीं उठाए, चक्ते उठाए कि नहीं उठाए देखते। ओके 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 के बात सर के कुक गर्नुभएको तपाईँले? सक्ते उठेस कौन लोन्डे आयो भनेको त यो पो आइरहेको रहेछ। कुन चाहिँ लोन्डे आयो नि त यो पो रहेछ गाउँछ भनेर। गाइस दिस इज आवर ओपा, देख सकते हैं ना फेस। आम्मा क्या ही डायबिटीज है ये ना भाई सुखेको बॉडी क्या ही डेडली दिखाता है ये। गाइस मेरा तो कपाल ही काट दिया यार, मजा ही नहीं आया। भाई वीडियो ना तो हमको पता नहीं है ज़्यादा तरफ, तो हम मतलब वीडियो बना रहा है। तो गए तो यहाँ कुछ हो रहा है आईडी पे, मतलब मेरे को गिल्स निकाल दिया है क्या शायद, ऐसे लगा। मेरा गिल्ड शायद लेवल 6 का होने वाला है। अच्छा हमको सिखा रिया है। लेवल 6 का होने वाला है। तो गैस तो यहाँ पर हमको तो क्या बोलता है, मेरे को ज़्यादा गेम भी नहीं खेलता है, तो इधर लेवल 6 का गिल्ड होने वाला है मेरा। तो मैं मोरी वाला फ्री फायर प्लेयर मोरी वाला यहाँ पे खतरा खेलता है 6 फिंगर। थोड़ा सा उसका गेम प्ले भी दिखा दूंगा थोड़ी देर बाद। भाई साहब क्या ही मोड है। ओ भाई साहब टाटा गुड बाय गया। यहाँ पे 6 फिंगर प्लेयर डाउन हो चुका है, पर एक को डाउन करके मर गया है। यहाँ पे कैसे एक से एक लोन्डेहरू है वहाँ पे है ना। हम देखेको वहाँ पे बच्चाहरू डकिल खेल रहा है, कालो पनि है होइन। वहाँ पे देखेको अब क्या करेगा, ठीक है ओके। इस बार से चलते हम चुपचाप से। यहाँ आप देख सकते हैं ये सब डकिल मास्टर है। सबै तिम्रो सबै केटाहरू किचनमै भी होइन। वहाँ पे देख लीजिए क्या कर रहे केटाहरू होइन। तो देखते चलते जाइस। यार चकुचोर मासु भुत्रा चकुचोर पूरा अच्छे से है ना। निकेश डाउन है गोरुले दिन्छ नि पैसा छैन पैसा बोका माकड हामी चाहिँ दिनु पैसा 8-13 मा चाहिँ नहुनु। यहाँ भाई पूरा कट रहा है यहाँ पे है ना। गाइस अब हम जा रहे हैं मुरी लेने के। पूरा भूख लग गया हमको है ना। छोटे से केटाहरूले मासु रख दिया था है ना, अलिकति अघि पकाया था ना, वही मासु रख दिया है। हम उसको पूरा मुरी के साथ माल करके खाने के लिए हम लोग किनने जा रहा था मुरी। उसके बाद हम लोग ने पुल में अचानक देख लिया था सब यूट्यूबर्स को, और उन लोग का मैंने थोड़ा सा क्लिप उठा लिया है जो कि वो लोग वीडियो बनाए। मलाई पैसा देऊ न पैसा देऊ न देऊ न देऊ न देऊ न। एक्लै खाइस् नि कालु मासले तिमीले मासु ठिक छ मैले एक्लै खाए रे। मैले एक्लै खाए रे। एक्लै खायो भन्थ्यो त अन्त कालुलाई जिम्मा दिएर गएको थिएँ भन्थ्यो त अन्त खै अन्त मलाई म जाँदाखेरि त किन खाँदै त भक्कु एउटा पनि थिएन। ठिक छ नमस्ते सर नमस्ते। म भन्दैछु मेरो माथि त नाम सेनो कोरे में खा रहे हैं ना, देख सकते हैं आप। हम सेनो कोरे में खा रहे हैं। सेनो बड़े चमची है
गाइस लोग ने ना मैंने जो दामी पकाएगा दामी, तो हम लोग इसको एंजॉय करते। अब हमारे ब्लॉग को देख एंजॉय करिए, तो बने रहिए मेरे ब्लॉग में। तो गाइस अभी बच गया है ना 11, अभी बच गया है 4 है ना। तो अभी हो चुका है हम लोग का फुटबॉल खेलने का टाइम। तो हमने बूट शूट बुक के है ना चल दिया ग्राउंड में। तो देखते हैं ग्राउंड में कौन कौन है, नहीं है तो फिर भी हम लोग थोड़ा सा एक्सरसाइज करके आ जाएंगे ना, देंगे एक ही नहीं आज कोई। गाइस आज ग्राउंड में कोई नहीं है क्या करें। तो थोड़ा सा हम लोग रनिंग करेंगे, थोड़ा सा एक्सरसाइज करेंगे, उसके बाद चलते हैं फिर से घर की तरफ। तो हम लोग यहाँ पे पीछे के देख सकते हैं, पीछे हमारा ग्राउंड है जो कि आप सबने देखा होगा मेरे वीडियो में। कैसे हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारे थोड़ा सा पुशअप से है ना, पुशअप करेंगे अब हम लोग। अब थोड़ा सा हम लोग करेंगे सिट अप। Oh, nice. Oh, go. Hey. Oh. तो गाइस फाइनली लड़का लोग पे आ गया है ना। एक दी शूट हमने हान लिया है, क्या बनता है उसको, एक दी शूट हान लिया हम लोग ने प्लांटिंग है ना। तो बने रहे हमारे वीडियो पे। तो हमारा ये गेम बचाओ गेम्बो। Quiet. Come on, sit up quiet. Ah. दस रुपये दो बिकुला 10 रुपये दो गोल हालेको छ छिटो। हम लोग फाइनल ग्राउंड से आ चुके हैं। हमारा एक दी शॉट आन के है ना, हमें थोड़ा सा हम घर में अलिक काम है ना, उससे हम जल्दी कर जा रहे क्योंकि आज मैच भी नहीं हो रहा, लड़के लोग कोई भी नहीं आया ज़्यादा सर है ना। तो अब हम लोग करने जा रहे। तो हमारे यूट्यूब चैनल में जो भी नहीं आए है ना, यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा। हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट और हमारी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा पूरे इंडिया में, क्योंकि आप लोग को वीडियो थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगे तो ये सब कर दीजिएगा। ओके, तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। टाटा बाय बाय।